Hello everyone, welcome to the revision classes of semiconductors and semiconductor devices. My name is Jitin Gupta. I'm an IIT Delhi pass out and I've been teaching at Vidya Mandir classes for the past 4 years. And guys, basically is class ka purpose ye rahega ki hum thoda sa sprint revision kar paye. So what we'll do is ki we'll take questions from the past 5 years from this topic and un questions ko use karke बेसिकली हम कुछ कंसेप्ट को कवर करेंगे. तो वट आई डू इज आई गिव यू अ क्वेश्चन एंड देन यूजिंग दैट क्वेश्चन आई विल कवर अ कंसेप्ट. फर्स्ट विल डिस्कस द फर्स्ट विल लुक एट द क्वेश्चन, देन विल डिस्कस द अंडरलाइंग कंसेप्ट एंड वंस वी हैव अंडरस्टूड द कंसेप्ट देन विल कम बैक एंड सॉल्व द क्वेश्चन. ओके, सो दैट विल बी द पैटर्न ऑफ द क्लास. एंड लेट मी जस्ट स्टार्ट बाय इंट्रोड्यूसिंग you to the list of topics ki kya kya basically broadly topics kya kya hai is chapter ke andar that we have to cover for the full coverage. So let me just start that. All right, so here you can see this is the list of topics that we have in this chapter. So the first topic is the band theory of conduction. Band theory of conduction basically is a modern theory of conduction based on quantum mechanics, जो explain करती है the conduction properties of conductors, insulators, semiconductors, उनकी conductivity या conductance की जो variation है with temperature also. So it explains very well the overall conduction properties of the materials of solids. All right, and हम इसमें specifically जो band theory का model है silicon के लिए discuss करते हैं. एंड सिलिकन के लिए फिर हम देखते हैं कि हाँ देर आर एनर्जी बैंड दैट आर फॉर्म वेलेंस बैंड द कंडक्शन बैंड एंड देर इज अ गैप बिटवीन द टू बैंड एंड हैव अ डिस्कशन ऑन दैट. द नेक्स्ट इज द डिस्कशन ऑन इंट्रेंसिक एंड एक्सट्रेंसिक सेमी कंडक्टर्स. सो इंट्रेंसिक सेमी कंडक्टर्स आर सेमी कंडक्टर्स जिनके अंदर इम्प्योरिटीज नहीं होती है. एक्सट्रेंसिक सेमी कंडक्टर्स आर द सेमी कंडक्टर्स जिनके अंदर हम इम्प्योरिटी इंट्रोड्यूस करते हैं, एल्यूमिनियम या फॉस्फोरस, ट्राइवेलेंट या पेंटावेलेंट, which make the semiconductors p-type semiconductor or n-type semiconductor, and we will examine the properties of the semiconductor also. All right, then we talk about p-n junction and p-n junction diode. So we'll discuss ki agar hum ek p-type semiconductor or n-type semiconductor ko join kar dete hain, what happens in that case and what are the properties of such a device, and using that combination we make a device called the PN junction diode which has various uses in digital circuits, and some of the uses hum yahan class abhi aaj jo hamara session ho raha hai uske andar bhi hum discuss karenge. Right, then using the PN junction diode we make some special diodes, special purpose diodes, and the special purpose diodes are like solar cells, light emitting diodes and all that. We'll have a brief discussion on all that and we'll look at the graphs, the IV characteristics of the special purpose diodes also. And the last thing that we'll discuss is the transistors, the bipolar junction transistor. What happens if we take three semiconductors in series, one is called the emitter, the other is called the base, and the last one is called the collector, and what are the properties of such a device, and उन प्रॉपर्टीज को कैसे यूज कर सकते हैं फॉर एम्पलीफिकेशन एंड फॉर मेकिंग स्विचेस. ऑलराइट, सो दीज आर ऑल द टॉपिक्स दैट वी हैव टू स्टडी. एंड लास्टली दैट आई फॉरगॉट टू मेंशन हियर, द लास्ट टॉपिक दैट वी फोकस ऑन इज द लॉजिक गेट्स पार्ट. सो वी विल आल्सो डिस्कस दैट. ऑलराइट, द एंड गेट, द ऑर गेट, द नॉट गेट, एंड द कॉम्बिनेशन ऑफ एंड एंड नॉट, the combination of OR and NOT. Right, now let's before we move on to the questions, ek bar hum ye bhi dekh lete ki what is the importance of this topic in JE mains and kitne questions last years mein aaye hain. So basically what we have seen is by doing the analysis of last 4 years, ki abhi jo January ka paper hua tha 2020 ka, uske andar 6 papers hue the 3 dino ke andar, and a total of 8 questions came in those 6 papers. Last year we had 16 papers and around 17 questions came in those 16 papers which were based on semiconductors. In 2018 we had 4 questions from 2 papers online and offline,
And in 2017 paper, we also had 4 questions and 2 papers. All right. So what we have experienced is ki semiconductor wala jo chapter hai, isme se ek se do question har saal aa sakte. All right. So now, if you look at ki haan paper ke andar 25 question aa rahe hain, so you can be very sure ki un 25 mein se ek question semiconductor hoga. All right. At least ek question to hoga. Now the next thing is, what are the most important topics? To agar hum theek hai, ye 4-5 topic kar jaye ya 3-4 topic kar jaye, to theek hai, probability will be very high ki haan hamare marks aa jayenge. So the main topics are basically the Zener diode topics, sabse zyada question usse aate hain. Then we have the logic gates and then the PN junction diode. All right, so these three topics are the main topics. Transistors bhi ho sakta hai, but transistors se jaise last year jo JEE mains tha usme se ek hi question aaya. All right, so yes, these are the main topics. Repetitive question aa raha hai, so we should be very confident about the questions from these three topics, and they are easy also. Matlab bahut zyada kuch amazing nahi hai yahan. And basic things jo main make sure karunga for this topic is, I'll go through the NCRT. NCRT ke andar jo cheeze hain, agar maine wo kar li recently kar li, humne boards ke liye bhi padha hoga maybe, so we'll become very confident regarding this topic. And we have to also look at the graphs. NCRT ke andar jitne graphs de rakhe hain, बस हम एक बार ग्राफ देख के चले जाएंगे कि कौन सी डायोड का कौन सा ग्राफ है, ट्रांजिस्टर का क्या ग्राफ है, किस चीज का क्या ग्राफ है. वंस वी हैव हैड अ लुक एट द ग्राफ्स, थिंग्स विल सीम मच इजियर. एंड लास्टली द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग जो हमें फोकस करना है, इस पर ध्यान रखना है, जब हम पीएन जंक्शन डायोड पढ़ रहे होंगे जिसका यूज ट्रांजिस्टर्स के अंदर भी है, कि वी शुड हैव अ वेरी गुड नॉलेज ऑफ व्हाट डू वी मीन बाय फॉरवर्ड बायस एंड रिवर्स. सो वी हैव टू फोकस ऑन दीज टॉपिक्स. ऑलराइट, so without much further delay, let's start discussing the questions. So the first question is, in an insulator, the energy band gap is of the order of 1 mega electron volts, 0.1 mega electron volts, 1 electron volt, or 6 electrons. So before we answer that, let's get into the theory part. यहाँ ये question का क्या significance है, कहाँ से हम connect कर सकते हैं. So this question is basically from the band theory of conduction. So what we have seen is कि when we bring a lot of atoms together, तो जो orbitals होते हैं they merge together and they form energy bands. So energy orbitals, they merge together and they form energy bands. And the two main bands जिन पे हमें focus रखना है to talk about the conduction properties of any material are the conduction band and the valence band. So valence band is the highest energy band that is completely filled, which is fully filled with electrons, can there koi khali space. And the band just above the valence band, which is partially filled or completely empty, that is the conduction band. And the necessary thing for conduction is ki hamare paas kuch electrons hone chahiye is conduction band ke andar. अगर इलेक्ट्रॉन्स नहीं होंगे कंडक्शन बैंड के अंदर, तो द मटेरियल वोंट बी एबल टू कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी. ऑलराइट, एंड द डिफरेंस बिटवीन द टू बैंड्स, की वैलेंस बैंड के हाईएस्ट एनर्जी लेवल और कंडक्शन बैंड के जो लोएस्ट एनर्जी लेवल है, उसके बीच में जो एनर्जी डिफरेंस है, दैट इज कॉल्ड द एनर्जी बैंड गैप. वी रिप्रेजेंटेड यूजिंग ई सबस्क्रिप्ट जी. एंड बेसिकली दिस गैप डिटरमाइंस की यार रूम टेम्परेचर पे कोई चीज इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करेगी या नहीं करेगी. अगर ये गैप बड़ा होगा तो वैलेंस बैंड से कंडक्शन बैंड में जाने में इलेक्ट्रॉन को और ज्यादा मेहनत लगेगी, एंड विल बी हार्डर टू कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी. बट अगर ये लेवल कम होगा तो फिर इट विल बी इजियर टू कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी. द वैलेंस बैंड इलेक्ट्रॉन विल बी एबल टू परफॉर्म द जंप टू कंडक्शन बैंड इजिली. तो यहाँ पे अगर मैं लिखता हूँ प्रॉपर्टीज के बारे में, इफ आई टॉक अबाउट कंडक्टर्स, राइट, कंडक्टर्स के अंदर अगर मैं ये बैंड गैप की बात करता हूँ, एनर्जी बैंड गैप की, तो दैट इज 0 volts, 0 electron volts. तो अगर 0 electron volts है, देन यू कैन इमेजिन कि द वैलेंस बैंड एंड कंडक्शन बैंड दे डू नॉट हैव एनी गैप. तो ऑल द वैलेंस बैंड इलेक्ट्रॉन्स कैन मूव टू कंडक्शन बैंड इलेक्ट्रॉन्स इजिली, एंड दैट इज वाई कंडक्टर्स आर एबल टू कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी इजिली. ऑलराइट, देन वी टॉक अबाउट सेमी कंडक्टर्स. एंड सेमी कंडक्टर्स के अंदर जो हमारा ये बैंड गैप है, दैट इज अराउंड
3 electron volts if I'm talking about silicon. All right, so it is less than 3 electron volts for semiconductors. Now, what is the significance of this value? कि 3 इलेक्ट्रॉन वोल्ट्स वाली जो एनर्जी है इलेक्ट्रॉन को थर्मल कोलिजंस से ही मिल जाती है एट रूम टेम्परेचर. सो सम ऑफ द इलेक्ट्रॉन्स आर एबल टू परफॉर्म द जंप फ्रॉम वैलेंस बैंड टू कंडक्शन बैंड एंड दे आर एबल टू कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी. तो ऐसा नहीं होगा कि सारे इलेक्ट्रॉन्स चलेंगे, बट देयर विल बी सम इलेक्ट्रॉन्स इन द कंडक्शन बैंड और उसकी वजह से थोड़ी बहुत कंडक्टिविटी आ जाएगी. सो दैट इज व्हाई वी कॉल दीज मटेरियल्स एज सेमीकंडक्टर्स. एंड द लास्ट वंस द इंसुलेटर्स. इंसुलेटर्स के अंदर गाइस जो ये एनर्जी गैप है दैट इज ऑफ द ऑर्डर ऑफ 6 इलेक्ट्रॉन वोल्ट. तो 6 इलेक्ट्रॉन वोल्ट का क्या मतलब होगा कि अब रूम टेम्परेचर पे उतनी एनर्जी नहीं मिल पाएगी इलेक्ट्रॉन को कि वो वैलेंस बैंड से कंडक्शन बैंड में चला जाए. देयर विल बी नो इलेक्ट्रॉन्स इन द कंडक्शन बैंड और वेरी वेरी फ्यू इलेक्ट्रॉन्स इन द कंडक्शन बैंड. सो द मटेरियल वोंट बी एबल टू कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी एंड दैट इज व्हाई वी कॉल देम इंसुलेटर्स. ऑलराइट, सो द डायरेक्ट आंसर टू दिस क्वेश्चन इज कि हाँ ये तो बहुत ही ज्यादा हो गए. दीज आर नॉट द रेंजेस. 1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता तो फिर इट वुड हैव बीन सेमीकंडक्टर. सो द करेक्ट आंसर इज 6 इलेक्ट्रॉन वोल्ट. मूविंग ऑन, सो द नेक्स्ट क्वेश्चन इज फ्रॉम 2017 एग्जाम. व्हाट इज द कंडक्टिविटी ऑफ अ सेमीकंडक्टर सैंपल हैविंग इलेक्ट्रॉन कॉन्सेंट्रेशन ऑफ 5×10⁻¹⁸ meter cube एंड होल कॉन्सेंट्रेशन ऑफ 5×10⁻¹⁹ per meter cube and electron mobility of 2 meter square per volt per second and hole mobility of 0.01 meter square per volt per second. You can take the charge of the electron as 1.6×10⁻¹⁹ coulombs. So before we solve this question, let's go and discuss the concept first. All right. So in semiconductors, unlike conductors, we have two types of charge carriers that we can talk about. One is the standard one, electrons, and the other are positively charged holes. And holes ke upar bhi utna hi charge hota hai jitna electrons ke upar hota hai, but positive charge. Now, what do we mean by holes here? So let's discuss that. And to discuss that, we have to look at the sort of atomic structure of silicon. So, hume silicon ka basically आउटर शेल कॉन्फ़िगरेशन पता है, दैट इज 3s2 3p2. तो इन इट्स आउटर शेल इट हैज 4 इलेक्ट्रॉन्स, वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स. तो 4 इलेक्ट्रॉन्स हैं और वो अपनी ऑक्टेट कंप्लीट करना चाहता है, तो इट मेक्स कोवेलेंट बॉन्ड्स विद 4 अदर सिलिकॉन एटम्स. तो उसके पास 4 इलेक्ट्रॉन्स खुद के हो गए एंड 4 इलेक्ट्रॉन्स वो बाकियों से ले लेता है एंड सॉर्ट ऑफ इट कंप्लीट्स इट्स ऑक्टेट. ऑलराइट, and the structure is something like this as shown in this diagram. This structure, so isne apne 4 electrons baakiyon se ek ek electron share karke apna octet complete karega. All right, now what happens is due to thermal collisions sometimes yahan pe what will happen is ki one of the electrons might be able to leave the silicon atom and become a free electron. And then it will be able to move and conduct electricity. It will be able to move and conduct electricity. But what will happen is, if this electron leaves, it will leave a positively charged hole. Because silicon atom was electrically neutral, so there will be a position which is positively charged. Now what can happen is, now this electron that is here, it can jump from here to here, leaving behind a hole here. All right. एंड यहां पे फिर कोई एक और इलेक्ट्रॉन होगा तो दैट कैन परफॉर्म दैट चार्ज. सो इफेक्टिवली ये जो इलेक्ट्रॉन है ऊपर वाला, इट इज कॉन्स्टिट्यूटिंग इट्स ओन करंट, बट देर इज अ सेपरेट टाइप ऑफ करंट विच कैन बी इमेजिन एज द मूवमेंट ऑफ पॉजिटिव चार्ज. ऑलराइट, सो यस, देन वी हैव टू टाइप्स ऑफ करंट. वन इज द इलेक्ट्रॉन करंट एंड द अदर इज द होल करंट. ऑलराइट, एंड तो इस पूरी प्रोसेस को बूस्ट करने के लिए हम क्या करते हैं कि कोई भी लैटिस होता है सिलिकॉन का, तो उसके अंदर कुछ एम्प्टी पोजीशंस होती हैं कि सारी पोजीशंस सिलिकॉन एटम से भरी नहीं है. तो व्हाट वी डू इज कि वी डोप द सिलिकॉन सेमीकंडक्टर विद सम इम्प्योरिटीज. एंड लेट्स से इफ आई डोप इट विद एल्यूमिनियम, तो एल्यूमिनियम इज अ ट्राइवेलेंट एलिमेंट, तो उसके आउटर शेल में देर आर 3 वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स. ऑलराइट, तो वो जब इन पोजीशंस में आता है, व्हाट हैपेंस इज कि वो अपने 3 इलेक्ट्रॉन्स को
यहाँ पे इनके एक एक इलेक्ट्रॉन्स लेके एंड इट मैनेजेस टू गेट 7 इलेक्ट्रॉन्स. ऑलराइट, नाउ इट हैज 7 इलेक्ट्रॉन्स एंड देयर इज एन एम्प्टी पोजीशन हियर एंड दिस एम्प्टी पोजीशन इज वेरी इजीली फिलेबल, इजीली फिल कर सकते हो, क्योंकि अगर यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन आ गया तो इस एल्यूमिनियम का ऑक्टेट कंप्लीट हो जाएगा, इट विल बिकम मोर स्टेबल. तो व्हाट हैपेंस इज कि दिस जंप टाइप, यहाँ पे कोई इलेक्ट्रॉन है तो इट विल बी एबल टू जंप फ्रॉम हेयर टू हेयर इजिली. एंड सिमिलरली फिर यहाँ पे कोई इलेक्ट्रॉन होगा तो वो इसकी वेकेंट पोजिशन पे इजिली जंप कर पाएगा. तो यहाँ पे एल्यूमिनियम के इंट्रोडक्शन से जो होल्स है उनका नंबर बहुत बढ़ जाता है और होल करंट बहुत बढ़ जाता है. सो व्हेन वी हैव अ मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स एज होल्स वी कॉल द सेमीकंडक्टर एज द पी टाइप सेमीकंडक्टर. ऑलराइट, नाउ सिमिलरली अगर मैंने यहाँ पे इंस्टेड ऑफ एल्यूमिनियम फॉस्फोरस यूज करा होता, फॉस्फोरस इज पेंटावेलेंट, इट हैज 5 वेलेंस इलेक्ट्रॉन्स, 5 वेलेंस इलेक्ट्रॉन्स है तो व्हाट विल हैपन इज कि वो अपने 4 वेलेंस इलेक्ट्रॉन्स और यहां से बाकियों से एक एक इलेक्ट्रॉन लेके इट विल हैव 8 बट एक्स्ट्रा 1, सो इट विल हैव 9 इलेक्ट्रॉन्स. सो नाउ यू हैव टू इमेजिन कि अगर ये अपना ये वाला इलेक्ट्रॉन लूज कर देता है तो अगेन इट विल बिकम मोर स्टेबल. सो व्हाट हैपेंस इज दिस इलेक्ट्रॉन इज रिलेटिवली वेरी लूज, ये इजिली हल्की सी एनर्जी देने पे इट विल बिकम अ फ्री इलेक्ट्रॉन. ऑलराइट, सो इन दिस केस नाउ व्हाट वी हैव इज कि वी हैव अ मेजॉरिटी ऑफ चार्ज कैरियर्स एज इलेक्ट्रॉन, हमारे पास एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन्स है क्योंकि ये सारे एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन्स विल बी एबल टू जंप टू द कंडक्शन बैंड इजिली. ऑलराइट, तो यस, so again the main discussion was ki we have two types of charge carriers, electrons and holes, and then we can talk about this ki then we have two types of current in the semiconductor, one is the electron current and the other is the hole current, two type of current. And agar current ke bare mein hum thodi bahut information yaad hai from dc circuits, the current is basically given as this formula, the charge carrier concentration into the charge on the charge carrier into the area of cross section of the material into the drift velocity of the charge carrier. So now we have two types of charge carriers, so unke liye humne do expression likh liye hain, first is for electrons and the other is for holes. And then we have a quantity called mobility, the charge carrier mobility, and that is defined as the ratio of drift velocity and electricity. So main ye jo upar wala formula hai isko main yahan pe ड्रिफ्ट वेलोसिटी की जगह मोबिलिटी के टर्म्स में एक्सप्रेस करूंगा, तो इट विल बिकम समथिंग लाइक दिस. सो दैट विल बी एन ई इनटू ई इनटू ए इनटू द मोबिलिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन्स टाइम्स इलेक्ट्रिक फील्ड एंड नंबर द होल कॉन्सेंट्रेशन इनटू चार्ज ऑन द होल इनटू द एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन मोबिलिटी ऑफ होल एंड इलेक्ट्रिक. अगर मैं यहाँ पे एरिया को मैं राइट हैंड साइड पे से उठा के लेफ्ट हैंड साइड पे ले जाऊंगा, डिवाइड करूंगा आई को ए से, so I by A is the current density and the current density will be charge times electric field into ne mu e plus nh mu h. And agar main j ko jo current density hai usko electric field se divide kar dunga, so that gives me the conductivity. This is the Ohm's law only, ki e is equal to rho j and 1 by rho is conductivity only. So yahan se mere paas yaad aayega ki this is conductivity and the formula is the charge on the charge carrier plus into ne mu e plus nh mu h. All right, so I will sort of recommend that you memorize this expression kyunki multiple times is expression se question aa chuke hain exam. All right, so we just need this formula to solve this question now. So it has been given to us the conductivity निकालनी है, charge carrier concentration दे रखी है, mobility दे रखी है, तो मैं सीधा formula use कर सकता हूँ कि the conductivity of the semiconductor is the charge on each charge carrier which is 1.6 into 10 to the power minus 19 into the electron concentration which is 5 into 10 to the power 18 into the electron mobility which is 2 plus the hole concentration that is 5 into 10 to the power 19 into the hole concentration, and this will come out to be equal to 1.6 into 10 to the power minus 19
यहाँ पे 10 हो जाएगा तो आई कैन जस्ट राइट इट डाउन एज 10 टू द पावर 19 एंड यहाँ पे ये 0.05 इनटू 10 पावर सो दिस विल बिकम 1.05 इनटू 10 टू द पावर 19 एंड वी विल हैव 1.6 इनटू 1.05 व्हिच विल कम आउट टू बी 1.68 सो दिस इज द कंडक्टिविटी हियर एंड माय करेक्ट आंसर देन इज लेट मी जस्ट चेंज द कलर दिस All right, so B option is the correct. Moving on. The next question is, we have been given a circuit and circuit ke andar kuch resistances hain and there are some diodes, P-N junction diodes and humse pucha gaya hai ki what is the current supplied by the battery? Ki agar yahan pe kuch current I hai, so we have to find the current I. All right. So before we answer this question again, let's go and discuss the concept. All right. So the underlying concept that we will be using here to solve this problem is the concept of forward and reverse bias in a PN junction diode. So guys, just to give you a brief idea, what we do is we take a p-type semiconductor and n-type semiconductor and join them together. So p-type ke paas hole concentration zyada hai and n-type ke paas electron concentration zyada hai. So this cannot be the equilibrium picture. So diffusion hoga yahan pe and holes will leap from p side to n side and similarly electrons will move from n to p. तो जब भी ऐसा होगा तो देयर विल बी सम मूवमेंट ये लोग यहां से यहां जाने की कोशिश करेंगे और ये लोग यहां से यहां आने की कोशिश करेंगे बट क्योंकि पी और एन दे आर बेसिकली इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल तो अगर पी के पास इलेक्ट्रॉन आएंगे तो नेगेटिवली चार्ज हो जाएगा एंड एन के पास अगर होल्स आएंगे क्योंकि होल्स पे पॉजिटिव चार्ज है तो एन पॉजिटिवली चार्ज हो जाएगा एंड व्हाट हैपेंस इज कि नियर द जंक्शन नियर दिस जंक्शन है यहाँ क्योंकि यहाँ पे सबसे पहले चार्ज मूव करना शुरू करेंगे तो यहाँ पे एक पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा एन साइड पे यहाँ पे एक नेगेटिव चार्ज आ जाएगा एंड व्हाट दिस टाइप ऑफ चार्ज विल डू इज इट विल स्टॉप द मोशन इट विल स्टॉप द डिफ्यूजन ये रोक लेगा ये यहाँ पे क्योंकि जो इलेक्ट्रिक फील्ड है यहाँ पे That is in this direction. तो ये इलेक्ट्रॉन्स को वापस धक्का देगा और होल्स को वापस धकेगा तो ये आगे जाने से रोकेगा इनको All right. So what we do is to facilitate the flow, हम क्या कर सकते हैं यहाँ पे ये and we call this यहाँ पे जो region बन जाता है इसमें negative और positive चार्ज आए we call this as the depletion layer. एक तरह का गेट बन गया है which is not allowing the charges to move. तो What we do is to facilitate this motion, हम यहाँ पे एक बैटरी लगा देते हैं। अब बैटरी लगाने से क्या हुआ कि मैंने पॉजिटिव टर्मिनल पी साइड पे लगाया है एंड नेगेटिव टर्मिनल एन साइड पे तो वो क्या करेगा इस डिप्लीशन लेयर को कम कर देगा All right, because मैंने पॉजिटिव टर्मिनल नेगेटिवली चार्ज जो पार्ट था उस पर लगाया All right, तो ये डिप्लीशन लेयर को कम कर देगा गेट को खोल देगा बेसिकली जो भी गेट्स बंद पड़े हैं फॉर चार्जेस एंड द चार्जेस विल स्टार्ट मूविंग इजी So this type of configuration is called forward bias. All right. And similarly, अगर मैंने उल्टी direction में battery लगाई होती, तो guys उल्टी direction लगाई होती तो depletion और बढ़ जाती ना. मैं negative पे negative terminal लगा रहा हूँ, positive पे positive terminal लगा रहा हूँ, तो it will further increase the polarization. And फिर gate और ज़्यादा rise हो जाएंगे और charges का move करना और ज़्यादा मुश्किल. तो फिर उस case में current zero हो जाएगा through the diode. And the way we represent कि हमारे पास अगर ये PN junction diode is something like this so the symbolic notation is this is the p and this is this dash is the n and something like this okay so this is how we represent this is p and n so yahan pe agar main dekhta hu to this case is representing ki yahan positive terminal maine p side pe lagaya to this is forward bias mein kya hoga yahan pe ye current easily allow karega the gates are open for the current and we imagine that ki in forward bias diode just behaves like a zero resistance wire it has no resistance ye koi resistance offer nahi kar raha hai current but agar maine yahan pe ulta case laga diya hai
तो अब यहाँ पे करंट मूव नहीं कर पाएगा, करंट विल बी जीरो इन दिस केस. ऑलराइट, सो द डायोड बिहेव्स लाइक एन इनफाइनाइट रेजिस्टेंस वायर इन द अदर केस. ऑलराइट, इट विल स्टॉप द फ्लो ऑफ करंट. सो नाउ बेस्ड ऑन दिस वी कैन कम बैक एंड आंसर दिस क्वेश्चन कि करंट यहाँ पे आ रहा था एंड करंट अगर मैं डायोड्स ना होते सर्किट के अंदर तो करंट के फ्लो की डायरेक्शन जस्ट लेट्स ट्राई टू इमेजिन कि यहाँ पे करंट यहाँ से यहाँ मूव करने की कोशिश करता और यहाँ पे जो ये वाली ब्रांचेस के अंदर यहाँ से आ जाता. एंड अगर यहाँ पे जा रहे हैं तो यू कैन सी कि करंट जो जा रहा है जिस डायरेक्शन में वो दोनों डायोड्स को रिवर्स बायस के अंदर पुट कर. अब रिवर्स बायस में अगर डायोड जा रही है तो दे विल जस्ट बिहेव लाइक इनफाइनाइट रेजिस्टेंस वायर्स. लेट मी जस्ट कॉपी दिस डायग्राम. Alright. So what will happen is कि क्योंकि वो रिवर्स बायस में आ जाएंगे डायोड तो हम इनको इनफाइनाइट रेजिस्टेंस वायर की तरह ट्रीट कर सकते हैं एंड वी कैन रिमूव देम फ्रॉम द सर्किट. ऑलराइट, इनफाइनाइट रेजिस्टेंस वायर जीरो करंट तो यू कैन जस्ट रिमूव एनी एलिमेंट विच हैज जीरो करंट. ऑलराइट, तो यहाँ पे ये आ गए. तो अब बेसिकली अगर मैं देखता हूँ तो यहाँ पे करंट के पाथ के अंदर क्या रेजिस्टेंसेस आ रही हैं, 5 then 10 then 5 then 10 and so on back. So all the resistances are in series. So R equivalent मेरे पास हो जाएगा 5 plus 10 plus 5 plus 10 which will be equal to 30 ohms और battery लगी है 9 volts की. तो जो I आ जाएगा that is V by R equivalent and that will be equal to 9 divided by 30 which will be equal to 0.3 ampere and the correct answer will be B option. Okay, moving on. Now another question on PN junction diode only, and this is the question that came this year only, 2020 mein Jan mein. So you have been given a circuit like this, a branch of a circuit like this, and yahan pe is wali node ka potential 12.7 hai, yahan pe 4 volts hai, and basically you have been given a resistance here, yahan pe earthing lagi hai, and humse bas A point ka potential pucha gaya. Alright, so A point का potential मुझे वो करना है. So there is another fact that we need to know to answer this question. कि सिर्फ उससे काम नहीं चलेगा कि forward bias के अंदर जो diode है, it is offering no resistance to the current. But there is another thing that we want to discuss. Alright, and that is the barrier or the knee potential or the knee. What happens is basically, let's come back to our discussion on forward and reverse bias here. So when I joined P and N type semiconductor, यहाँ पे कुछ ऐसा हो गया था, एक depletion layer बन गई थी guys, and charges आ गए थे यहाँ पे कुछ. तो अगर मैं इसको potential की terms में imagine करने की कोशिश करता हूँ यहाँ पे, let me draw potential versus X graph. तो लेट्स इमेजिन कि अगर मैं बोल रहा हूँ कि पी साइड का पोटेंशियल है जीरो, रेफरेंस मैंने पी साइड ले लिया, पी साइड का पोटेंशियल है जीरो, तो जीरो, एंड जब तक मैं डिप्लीशन लेयर तक नहीं पहुंचता इट इज जीरो ओनली. बट एज आई रीच द डिप्लीशन लेयर, एज आई मूव टुवर्ड राइट, पोटेंशियल इंक्रीज कर रहा है. ऑलराइट, पोटेंशियल इंक्रीज कर रहा है एंड देन इट फाइनली बिकम्स कॉन्स्टेंट व्हेन वी एग्जिट द डिप्लीशन लेयर. ऑलराइट, तो ये वाला जो पार्ट है दैट इज आवर डिप्लीशन लेयर. बट यहाँ पे हमें दिख रहा है कि एक पोटेंशियल जंप आ रहा है, विच वी मार्क एज बैरियर पोटेंशियल. ऑलराइट, नाउ व्हाट इज द इंपॉर्टेंस ऑफ दिस बैरियर पोटेंशियल, कि यहाँ पे यार कुछ पॉजिटिवली चार्ज होल्स बैठे एंड दे वांट टू कम टू द अदर साइड बट दे आर नॉट एबल टू कम टू द अदर साइड क्योंकि दे हैव टू क्लाइम दिस हिल, दिस पोटेंशियल बैरियर. ऑलराइट, एंड टू क्लाइम दैट हिल they have to have a basic potential of VBR. जब तक उतना वो नहीं होगा तो वो यहीं पे बैठे रहेंगे. ऑलराइट, तो बेसिकली व्हाट वी डू इज कि अगर मैंने यहाँ पे एक बैटरी लगा दी इसको फॉरवर्ड बायस में करने के लिए एंड लेट्स से दिस बैटरी इज वेरिएबल, मैं इसको चेंज कर सकता हूँ. तो जैसे मैं इस बैटरी को चेंज करूंगा व्हाट आई रियलाइज इज कि अगर मैंने बैटरी 0.1 वोल्ट की लगाई है तो कुछ नहीं हो रहा है, 0.2 वोल्ट की लगाई है कुछ नहीं हो रहा है, 0.3 की लगाई तो कोई करंट नहीं आ रहा है सर्किट के अंदर. बट जैसे ही मैंने 0.7 लगाया एंड 0.7 इज बेसिकली दिस बैरियर पोटेंशियल फॉर सिलिकन, सिलिकन के लिए ये जो गैप है फ्रॉम पी टू एन पोटेंशियल का दैट इज 0.7 वोल्ट्स. यहाँ पे लिख भी लेते हैं कि बैरियर पोटेंशियल इज 0.7 वोल्ट्स फॉर सिलिकन
एंड जैसे ही मेरी बैटरी का पोटेंशियल 0.7 को क्रॉस करता है, मैंने बैरियर क्रॉस कर दिया, अब उन होल्स के लिए इजी हो गया है फ्रॉम टू मूव फ्रॉम पी टू एन, इलेक्ट्रॉन्स के लिए इजी हो गया है टू मूव फ्रॉम एन टू पी. एंड एकदम से व्हाट वी सी, अगर मैं यहाँ पे आई वर्सेस वी ग्राफ बनाता हूँ कि जैसे मैं वी इंक्रीज कर रहा हूँ यहाँ पे, वैसे वैसे आई पहले तो ऑलमोस्ट जीरो ही है, बट जैसे ही 0.7 क्रॉस करा इट टेक्स अ शार्प जंप. ऑलराइट, एंड शार्प जंप एंड फॉर एन आइडियल डायोड हम इमेजिन कर सकते हैं कि पोटेंशियल ऑलमोस्ट कॉन्स्टेंट हो जाता है इस पॉइंट के बाद. अभी हमने फॉरवर्ड बायस शुरू कर दिया है. ऑलराइट, एंड अब यहाँ पे सब्सटेंशियल अमाउंट ऑफ करंट आ रहा है एंड द पोटेंशियल बिकम्स कॉन्स्टेंट. सो व्हाट वी इमेजिन इज कि इन फॉरवर्ड बायस द पोटेंशियल अक्रॉस द डायोड बिकम्स कॉन्स्टेंट and equal to 0.7 volts if the diode is made of silicon and 0.3 volts if the diode is made of germanium. यहाँ पे अगर मैं बोलता हूँ कि यहाँ से यहाँ ये point A, ये point B, A being at the higher potential, B being at the lower potential, तो ये जो VA minus VB आ जाएगा, that will be equal to 0.7 volts in forward bias. Alright, so we'll use that. And in reverse bias again, कुछ नहीं होने वाला. Reverse bias तो बस it will just become an infinite resistance wire, and you can just imagine कि उसको हटा देते हैं circuit से. So let's come back to the question. And this is the circuit. And I hope guys, अगर मैं यहाँ पे नाम दे देता हूँ P, इसको Q, तो यहाँ पे 12.7 है, यहाँ पे 4 है. तो you can imagine कि VP is greater than VA is greater than VQ. And that will, अगर मैं diodes को नाम दे देता हूँ यहाँ पे D1 and D2, तो I can easily say कि डायोड 1 इज इन फॉरवर्ड बायस एंड डायोड 2 इज इन रिवर्स बायस. तो व्हाट आई कैन डू इज, लेट मी कॉपी दिस डायग्राम, लेट्स पेस्ट इट हियर एंड ट्राई टू इमेजिन दिस, कि क्योंकि ये तो रिवर्स बायस में है डायोड 2, तो इसको तो मैं रिमूव करता हूँ, दिस पार्ट इज इररिलेवेंट. एंड यहां पे जब मैं देख रहा हूं तो ये यहां से यहाँ एक पोटेंशियल ड्रॉप आएगा, VD1 बोल देते हैं इसको. तो मैं बोल सकता हूँ केवल लगा के कि 12.7 वोल्ट्स माइनस VD1 इज इक्वल टू VA, एंड VD1 की वैल्यू क्योंकि सिलिकॉन डायोड है, मैंने क्वेश्चन के अंदर दे रखा है कि द बिल्ट इन पोटेंशियल इन ईच डायोड इज 0.7 वोल्ट. तो यहाँ पे थोड़ा इजी था, समटाइम्स इट्स नॉट गिवन ऑल्सो, but in this case it is given the built-in potential is 0.7 volts in forward bias. So we can say 12.7 minus 0.7 is equal to VA, giving the answer as 12 volts. All right, moving. Now the next question is, you have been given an VI characteristic graph of a diode and we have to calculate the forward and the reverse bias resistance. So again, let's discuss the concept first. So guys, फिर से थोड़ा सा एक बार discuss करते हैं वही कि हमने PN junction diode बनाई है, depletion layer बन गई है, and जो हमारा diffusion current होता है वो वही होता है कि electrons, sorry, my bad, let me just change this very quickly. कि P साइड पे होल्स है बहुत सारे, N साइड पे इलेक्ट्रॉन्स है बहुत सारे, एंड ये होल्स यहाँ से यहाँ जंप मार के आना चाहते हैं P से N, एंड दैट कॉन्स्टिट्यूट्स द डिफ्यूजन. बट डिप्लीशन लेयर बनने से वो थोड़ा कम हो जाते हैं, काफी कम हो जाते हैं. सिमिलरली देर इज अनदर टाइप ऑफ करंट विच हैज अ टोटली डिफरेंट ओरिजिन. वो क्या करंट है कि हर मटेरियल के अंदर थर्मल कोलिजन होती रहती है, और थर्मल कोलिजन की वजह से नए इलेक्ट्रॉन होल पेयर्स बनते रहते हैं, और डिप्लीशन लेयर के अंदर जो भी इलेक्ट्रॉन होल पेयर बनते हैं उनकी लाइफ थोड़ी स्पेशल होती है, क्योंकि जैसे ही वो बनते हैं ये पॉजिटिवली चार्ज साइड इसको इस साइड को खींच लेती है इलेक्ट्रॉन को, और ये नेगेटिवली चार्ज साइड होल को इस साइड खींच लेती है. एंड इन सेपरेशन की वजह से जैसे ही बनते हैं ये अलग हो जाते हैं, तो दिस इज ऑल्सो कॉन्स्टिट्यूटिंग अ करंट, एंड वी हैव कॉल्ड दिस करंट ड्रिफ्ट करंट. ऑलराइट, सो इन अ सेमीकंडक्टर, इन अ पीएन जंक्शन डायोड, सॉरी, इन अ पीएन जंक्शन डायोड at every time there are two types of currents, one is the diffusion current and the other is the drift current, and dono opposite direction mein hai, to equilibrium ke andar they are just cancelling each other when we have used no external source. Okay, but agar hum forward bias kar dete hain, forward bias karne se humne depletion layer kam kar di, to diffusion current bahut badh jata, so
So this is the, as we have discussed earlier also, कि यहाँ पे हमने क्या करा कि ये जो I positive है, positive I means diffusion current, alright, the P side to N side current. तो यहाँ पे जैसे ही मैंने इस barrier को खत्म कर दिया depletion layer वाले को, तो एकदम से current के अंदर चलता रहता है. But what will happen अगर मैं यहाँ पे reverse bias बैटरी को रिवर्स बायस में लगाता हूँ, तो रिवर्स बायस लगाने से क्या होगा, डिप्लीशन लेयर बढ़ जाएगी. डिप्लीशन लेयर और बढ़ेगी तो डिफ्यूजन करंट, जो छोटा मोटा डिफ्यूजन करंट अभी भी हो रहा था, वो बिल्कुल ही जीरो हो जाए. बट ड्रिफ्ट करंट की लाइफ में कोई फर्क नहीं पड़ेगा. और ड्रिफ्ट करंट इज यूजली वेरी स्मॉल ओनली, इट इज ऑफ द ऑर्डर ऑफ माइक्रो एम्पियर. तो पहले डिफ्यूजन और ड्रिफ्ट करंट एक दूसरे को बैलेंस कर रहे थे, फिर तुमने रिवर्स बायस में लगाया तो ड्रिफ्ट करंट ही बचा, डिफ्यूजन करंट गायब हो गया. सो यहाँ पे रिवर्स बायस में जब हम बैटरी लगा रहे हैं, ऑपोजिट पोलैरिटी में लगा रहे हैं, तो हम यहाँ पे नेगेटिव साइड पे, बी के नेगेटिव साइड पे ले जाते हैं आपको. और हम देखते हैं कि जैसे मैंने थोड़ा सा बढ़ाया है यहाँ पे पोटेंशियल, एज आई मूव टुवर्ड्स लेफ्ट, यहाँ पे स्मॉल अमाउंट ऑफ करंट आ रहा है इन द ऑपोजिट डायरेक्शन, एंड दिस इज द ड्रिफ्ट करंट, एंड इट्स वैल्यू इज ऑल्सो वेरी स्मॉल, दैट इज 1 micro. ऑलराइट, एंड हम यहाँ पे जो रेजिस्टेंसेस डिफाइन करते हैं फॉरवर्ड बायस के केस में और रिवर्स बायस के केस में, तो यहाँ पे अगर मैं फॉरवर्ड बायस के लिए कर रहा हूं तो दैट इज डेल्टा वी बाय डेल्टा आई, एंड दैट इज इन द फॉरवर्ड बायस वाले केस में. एंड यहां पे रेजिस्टेंस इन द रिवर्स बायस केस इज डेल्टा वी बाय डेल्टा आई, बट रिवर्स बायस वाले पार्ट में. तो ये वाला ग्राफ फॉरवर्ड बायस वाला हो गया, एंड ये वाला पार्ट अपना रिवर्स बायस वाला हो गया. ऑलराइट, सो लेट्स गो एंड चेक द क्वेश्चन नाउ. So you have been given the graph, और graph के अंदर तुम्हें clear intercepts दे रखे हैं potential और current के. तो अगर मैं यहाँ पे देखता हूँ, I will examine this part to get my forward bias resistance. तो यहाँ पे लिख लेते हैं guys कि the forward bias resistance is, यहाँ पे जो मैंने change in potential करा है that is of 0.1 volt, and यहाँ पे जो current rise up करा है that is 20. So that is 20, sorry, potential difference is 0.1 वोल्ट का पोटेंशियल मैंने इंक्रीज करा, और जो मैंने करंट के अंदर इंक्रीज देखा दैट वाज 10. एंड प्लीज पे अटेंशन कि यहां पे मिली एम्पियर में है, तो प्लीज डू नॉट मेक दैट मिस्टेक. सो 10 × 10⁻³. ऑलराइट, एंड यहां पे जो रेजिस्टेंस हो जाएगी दैट विल बी देन 10 ओम्स. बट अगर मैं रेजिस्टेंस रिवर्स बायस के केस की बात करता हूं, तो यहां पे मैंने जो पोटेंशियल करा है वो इंक्रीज करा है 10 यूनिट्स. माइनस 10 मतलब ऑपोजिट डायरेक्शन में, बट यू नो द अमाउंट बाय विच आई इंक्रीज द पोटेंशियल वाज 10 वोल्ट्स, एंड करंट जो आया है 10 वोल्ट से वो 1 microampere का है. तो चेंज इन वोल्टेज इज 10 एंड द चेंज इन करंट इज 1 microampere. इस केस में यू कैन क्लियरली सी 10⁷ ohms. सो दिस इज अ वेरी ह्यूज अमाउंट. सो दैट इज व्हाई वी से इट बिहेव्स लाइक एन इनफाइनाइट रेजिस्टेंस वायर. ऑलराइट, एंड then I can say कि जो रेशियो पूछा है रिवर्स बायस, सॉरी फॉरवर्ड टू रिवर्स बायस रेजिस्टेंस का, सो आर एफ बी डिवाइड बाई आर आर बी दैट इज इक्वल टू 10 ÷ 10⁷, विच इज 10⁻⁶, मेकिंग डी ऑप्शन दी गए. ओके, सो लेट्स मूव ऑन. ओके, सो नाउ दिस इज अ स्टैंडर्ड क्वेश्चन गाइस. इसके अंदर हमें बहुत सारे सेमीकंडक्टर डिवाइसेस के कोरस्पॉन्डिंग उनके आईवी कैरेक्टरिस्टिक ग्राफ्स हमें दे रखे हैं. ऑलराइट, एंड वी हैव टू जस्ट आइडेंटिफाई कि कौन सा ग्राफ कौन से डिवाइस के साथ मैच कर रहा है. तो इसके अंदर हमें कुछ ज्यादा डिस्कशन करना नहीं है. ऑल द ग्राफ्स आर गिवन इन योर एनसीईआरटी, सो यू कैन रेफर योर एनसीईआरटी. जैसे हमने दो, एक ग्राफ तो हमने अभी डिस्कस कर लिया है, एंड दैट इज दिस वन, सिंपल जो पीएन जंक्शन डायोड है, कि फॉरवर्ड बायस वाला पार्ट ये और रिवर्स बायस वाला ये. ऑलराइट, सो दिस फर्स्ट इज कोरिस्पोंडिंग टू बेसिकली सिंपल डायोड, एज सिंपल. नाउ देयर इज अनदर टाइप ऑफ डायोड, पीएन जंक्शन डायोड, व्हिच वी कॉल द ज़ीनर डायोड, एंड विल डिस्कस ज़ीनर डायोड इन डिटेल इन द नेक्स्ट क्वेश्चन. बट जस्ट टू गिव यू अ पर्सपेक्टिव, देखो फॉरवर्ड बायस तो सेम ही रहता है, ज़ीनर डायोड में रिवर्स बायस वाला केस स्पेशल रहता है. अगर हम रिवर्स बायस में पोटेंशियल इंक्रीज करते रहते हैं तो ज़ीनर डायोड का एक ब्रेकडाउन हो जाता है, और उसके अंदर उसकी कंडक्टिविटी बहुत ज्यादा टाइम्स बढ़ जाती है, और एकदम से बहुत ज्यादा करंट आने लग जाता है उसके अंदर, बट पोटेंशियल बिकम्स कॉन्स्टेंट. ऑलराइट,
and we call this the Zener potential. So we'll do this part in the next question only. So, but this graph, the second wala graph, hai, that is for Zener diode. Then the other graph is something like this. Ki illuminated as there is some current, all right, and dark side pe fir current zero ho jata hai. So this is the graph of a solar cell. So again, this graph is given in your NCERT. You can refer your NCERT. So yes, and so all these graphs are just, you just need to just go and memorize these graphs from NCERT. Nothing amazing is about there. कोई बहुत ज़्यादा logic नहीं लगाना है यहाँ पे. Just memorize the graph. यहाँ पे अगर मैं देखता हूँ कि पहले तीनों से ही कि first is simple, then Zener, then solar cell. So I can see the first option is just matching is correct. So A option is correct. All right, moving on. Now in this question, it is given to us, a figure represents a voltage regulator circuit using a Zener diode. The breakdown voltage of the Zener diode is 6 volts. RL is 4 kilo ohms. R1 is 1 kilo ohm. If the battery voltage varies from 8 volt to 16 volt, what are the minimum and the maximum current through the diode? Okay. So before we answer this, let's discuss Zener diode in a bit more detail. So the Zener diode is a diode which primarily operates in reverse bias. But uske andar special kya hota hai ki wo thode se relatively low potential pe breakdown karta hai. Now what does breakdown mean here? So as we increase the potential in the reverse bias, to pehle to kuch ho nahi raha hai drift current ko kyunki किसी और चीज पे डिपेंड करता नहीं है. ओनली इट डिपेंड्स अपॉन इलेक्ट्रॉन होल पेयर जनरेशन. तो वो फेयरली कांस्टेंट रहता है जैसे हम पोटेंशियल रिवर्स बायस का इंक्रीज करते रहते हैं. बट जैसे हम पोटेंशियल इंक्रीज कर रहे हैं रिवर्स बायस का, व्हाट वी आर डूइंग इज कि हम सेमीकंडक्टर के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड बहुत ज्यादा बढ़ा रहे. इलेक्ट्रिक फील्ड अगर हम बढ़ा रहे हैं तो देर इज अ डेंजर ऑफ वन थिंग. लेट्स से अगर मैं यहाँ पे बात करता हूँ, कोई मेरे पास एक एटम है एंड दिस इलेक्ट्रॉन इज बाउंडेड टू दिस न्यूक्लियस ऑफ द एटम एंड it is bounded because of an coulomb's force, electric force lag rahi hai iske wajah se. So agar tumne external electric field bahut zyada kar di, what will happen is ki then that external field will just take away this electron from the nucleus and this electron will then become a free electron. So what happens is ki jaise hum potential reverse bias mein increase karte rehte hain, electric field itni zyada ho jati hai ki electron apne jo valence usme hai band ke andar, they become कंडक्शन बैंड इलेक्ट्रॉन्स वेरी इजी. ऑलराइट, एंड देन वी सी दैट कि हाँ यार इसके अंदर ब्रेकडाउन हो गया. एंड जैसे ही वो वैलेंस बैंड वाले सारे इलेक्ट्रॉन्स कंडक्शन बैंड में चले जाते हैं, कंडक्टिविटी बढ़ जाती है, बहुत ज्यादा बढ़ जाती है. एंड व्हाट हैपेंस इज कि वो जो डायोड है उसके अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस है, देन इट बिकम्स कॉन्स्टेंट. एंड उस कॉन्स्टेंट पोटेंशियल को हम बोलने लग जाते हैं, दैट इज कॉल्ड द ब्रेकडाउन पोटेंशियल और द Zener पोटेंशियल. ऑलराइट, तो Zener पोटेंशियल पे वो करंट बढ़े जा रहे हैं बट पोटेंशियल डिफरेंस पे ज्यादा चेंज नहीं आ रहा है. ऑलराइट, सो That is why यहाँ पे हम उसको Zener diodes को एक voltage regulator की तरह use करते. अगर किसी element के across parallel में Zener diode लगी हुई है तो what can happen is कि जब तक आप potential बढ़ाओगे उस element के through current बढ़ेगा, but आप चाहते हो कि उस element के across एक particular value से ज्यादा potential ना बढ़े, तो Zener diode क्या करेगी कि जैसे उस particular value से ज्यादा potential होगा उसका breakdown हो जाएगा, और जैसे ही Zener diode का breakdown हो जाएगा उसके साथ पैरेलल में कोई भी एलिमेंट अटैच होगा उसके क्रॉस भी पोटेंशियल डिफरेंस सेम हो जाएगा. तो इट वोंट गो एनी फर्दर. ऑलराइट, कि आप बढ़ाए जा रहे हो अपना इनपुट का पोटेंशियल, बट जो एलिमेंट लगाए सर्किट के अंदर जो पैरेलल में लगाए Zener diode के, उसके क्रॉस पोटेंशियल इंक्रीज नहीं होगा और वो एलिमेंट डैमेज नहीं होगा. ऑलराइट, सो लेट्स कम बैक टू द क्वेश्चन अगेन. सो अगेन वी हैव दिस एलिमेंट व्हिच इज इन पैरेलल विद द Zener diode. ऑलराइट, तो इफ द ब्रेकडाउन ऑफ Zener डायोड हैपेंस, और जो ब्रेकडाउन पोटेंशियल हमें दे रखा है, लेट मी राइट इट डाउन हियर आल्सो, दैट इज 6 वोल्ट्स. तो अगर इसका ब्रेकडाउन होगा तो इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस कांस्टेंट हो जाएगा आरएल के अक्रॉस एंड इट विल बिकम 6 वोल्ट्स. तो हम यहां पे चाहे बैटरी कितनी भी बढ़ाई जाए, इसके अक्रॉस आरएल के अक्रॉस द पोटेंशियल विल नेवर गो बियॉन्ड 6 वोल्ट्स. दैट इज द की ऑफ यूजिंग Zener डायोड. सो लेट सॉल्व दिस क्वेश्चन नाउ. तो यहाँ पे हमारी जो बैटरी है, वेरिएबल बैटरी है, दैट कैन मूव फ्रॉम 8 टू 16 वोल्ट्स.
एंड हमें आर वन और आर एल की वैल्यूज दे रखी है. द वे वी सॉल्व दिस प्रॉब्लम इज कि वी इनिशियली अज्यूम की जीरो डायोड इज इन रिवर्स बायस. तो हम इनिशियली रिवर्स बायस अज्यूम करके व्हाट वी डू इज इसको हटा देते हैं क्योंकि वो तो इनफाइनाइट रेजिस्टेंस वायर की तरह बिहेव कर रही है. एंड ये बेयर मिनिमम केस लेते हैं जब इस वोल्टेज की मिनिमम वैल्यू है 8 वोल्ट की, और देखते हैं कि जब इसकी मिनिमम वैल्यू है तो जीरो डायोड का ब्रेकडाउन हो रखा है या नहीं हो रखा है. तो आरएल के अक्रॉस अगर मैं पोटेंशियल लिखता हूं, दिस इज 1 किलो ओम एंड दिस इज 4 किलो ओम. एंड आई होप गाइस पोटेंशियल डिवाइडर का फंडा क्लियर है. तो जो पोटेंशियल ड्रॉप अक्रॉस रेजिस्टर आ जाएगा दैट विल बी 4 by 4+1 व्हिच इज 5 इनटू 8 वोल्ट्स एंड दैट विल बी 32/5. 32/5 इज बेसिकली 6.4 वोल्ट्स. सो व्हाट वी आर सीइंग हियर इज कि जो हमारा एलिमेंट है आरएल, जब बैटरी अपने मिनिमम उसके अंदर है 8 वोल्ट के, तब भी उसके अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस है दैट इज 6.4 वोल्ट्स, बट उसके साथ पैरेलल में जीनर डायोड लगा था which cannot allow potential to go beyond 6 volts. That means, this further implies ki zener breakdown has occurred and the potential drop across RL is equal to 6 volts. Always, yeah, 6 volts irrespective of the battery. Okay, so now we can solve this question easily. Okay, so let me add another page here. Okay. So let's take this. And what the difference here is ki ab mujhe zener diode ko use karna padega because now it's not an infinite resistance wire. Ab iska breakdown ho chuka hai. मैं सिंपली बोल सकता हूं यहाँ पे कि अब इसके अक्रॉस ये वाली जो रेजिस्टेंस है इसके अक्रॉस जो पोटेंशियल ड्रॉप हो चुका है दैट इज ऑफ 6 वोल्ट्स. तो इसके अक्रॉस जो करंट होगा, लेट मी जस्ट ड्रॉ सम करंट्स हियर आल्सो, कि इसके अक्रॉस कुछ करंट है IL, यहाँ पे कुछ करंट कर रहा है I1, और जीनर डायोड के अक्रॉस जो करंट है IZ. ऑलराइट, तो आई कैन फर्स्ट से कि IL की वैल्यू इज पोटेंशियल ओम्स लॉ लगा के that is 6/4 × 10³, which is 1.5 milliampere. And kyunki dekho circuit ke andar overall jo battery lagi hai that is 8 volts, 6 volts zener diode aur resistor ke across ho gaya hai load resistor RL ke across. To baki bacha 2 volt ka potential drop kaun lega? Ye wala resistor R1. All right, and then we can say the current through R1, which is I1, that is equal to uske across potential drop, which is of 2 volts divided by uske resistance, which is 1 kilo ohms, which is 1 × 10³, which makes it 2 milliampere. So guys, yahan pe clear cut dikh raha hoga, is note pe agar main kaise lagaunga, ki IZ is equal to I1 minus IL, which is 2 minus 1.5 milliampere. बैटरी की मिनिमम वोल्टेज के केस में जीनर डायोड के क्रॉस 0.5 एम्पीयर का वो सॉरी 0.5 मिली एम्पीयर का करंट है. लेट्स टेक अनदर केस है. व्हेन द बैटरी पोटेंशियल इज नाउ एट इट्स मैक्सिमम एंड दैट इज 16 वोल्ट एंड अभी भी यहाँ पे जीनर डायोड मैं लगा सकता हूँ और अभी भी पक्के से ब्रेक डाउन हो गया क्योंकि 8 वोल्ट पे हो गया था. ऑलराइट, एंड अगेन आई कैन से कि यहाँ पे करंट I1 है, यहाँ पे करंट IL है, यहाँ पे करंट IZ है, एंड फिर से इसके अक्रॉस पोटेंशियल ड्रॉप क्योंकि डायोड का ब्रेकडाउन हो चुका है वो 6 वोल्ट है. तो ओवरऑल पोटेंशियल ऑफ द बैटरी इज 16 वोल्ट. तो सर्किट के अंदर रेजिस्टर्स के अक्रॉस पोटेंशियल ड्रॉप टोटल होना चाहिए 16. 6 वोल्ट का हो गया लोड रेजिस्टर के अक्रॉस, तो बाकी 10 वोल्ट कौन ले रहा होगा? तो 10 वोल्ट का पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस आता है. And because load resistor के across potential difference same है, तो उसके across current भी same होगा, as in the previous case of 1.5 microampere. And अब हमारा जो load resistor, sorry, जो R1 resistor है, उसके across जो current हो जाएगा, I1, that will be उसके across potential difference divided by उसके resistance, which is 1 × 10³, that is 10 milliampere,
And in this case, the current through the Zener diode will be equal to 10 minus 1.5, which is equal to 8.5 milliamps. So I hope that is clear. And we can go back and check if there is an option. Minimum is 0.5, maximum is 8.5. And we can see the C option is matching with our answers. All right. Take it, guys. So I hope this question is clear. You can revisit that at some point in future and isko pakka kar liya. Okay, moving on. Now we'll do some questions on transistors. So for a common emitter configuration, if alpha and beta have their usual meaning, the incorrect relationship, not the correct one, the incorrect relationship between alpha and beta is. So now before we answer this question, we have to discuss the basics of transistor very quickly. So I'm only going to discuss the NPN transistor. So guys, transistor kya hai? Hum teen semiconductor lete hain, ek N-type, ek P-type and N-type aur aise connect kar dete hain. And inko kuch naam de rakha hai humne based upon their geometry and the amount of impurities. One is called the emitter, the other is called the base and the last one is called the collector. Inke bare mein unique kya hai, alag-alag kya hai emitter ke bare mein? Ki emitter is a medium-sized semiconductor which is heavily doped. The base is a very small size, it's very thin. So it's a very small size semiconductor which is very lightly doped, bahut kam impurity hai. And collector is a large sized but moderately doped semiconductor. So medium level of impurities hai, but size bahut bada hai. All right, so that is the collector. So what happens is, let me copy this. So guys, what happens is because emitter is an N-type semiconductor and it is highly doped, so iske andar there is majority a lot of electrons. And yahan pe kyunki ye to yaar P-type hai, so what will happen here is yahan pe electrons diffuse karna shuru kare. And let's say 100 electrons start moving from emitter to base. So what happens is because base humne bahut chota banaya hai. बेस हमने बहुत छोटा बनाया है एंड हमने कलेक्टर बेस जंक्शन को अभी हम देखेंगे कि इसको रिवर्स बायस कर देते हैं. व्हाई वी डू दिस, अभी दो मिनट में समझ आ जाएगा. क्योंकि जब मैं रिवर्स बायस करूंगा यहाँ पे टोटल हैपनेस कि यहाँ पे क्योंकि एन साइड है ये पॉजिटिव हो आता है एंड दैट विल बेसिकली जो भी इलेक्ट्रॉन इस बेस को एंटर कर रहे हैं दे विल देन मूव ऑन टू द अदर साइड. तो व्हाट वी सी इज कि अगर यहाँ पे 95 इलेक्ट्रॉन्स शुरू होते हैं, सॉरी यहाँ पे अगर 100 इलेक्ट्रॉन्स शुरू होते हैं तो मेजॉरिटी ऑफ देम एंड अप इन दिस 95 इलेक्ट्रॉन्स एग्जिट फ्रॉम द अदर साइड. ऑलराइट, एंड फिर बाकी पांच यहां से निकल जाएंगे. तो यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन्स की मूवमेंट की डायरेक्शन है, जो करंट की मूवमेंट की डायरेक्शन होगी वो ऑपोजिट होगी. तो यहाँ पे करंट आ गया है आईसी, यहाँ पे करंट आ गया है आईई, यहाँ पे करंट क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स नीचे आ रहे हैं तो यहाँ पे करंट आ गया आई पी. राइट, एंड यू कैन सी हियर इलेक्ट्रॉन्स को भी देख सकते हो या फिर यहाँ पे केसीएल लगा के डिवाइस पे यू कैन इजीली सी कि आईई इज इक्वल टू आई बी प्लस आईसी. राइट, सो दिस इज द थिंग. एंड वन मोर थिंग दैट आई वांट टू टॉक अबाउट इज कि हम जब भी सेमीकंडक्टर की बात करते, सॉरी ट्रांजिस्टर की बात करते हैं, तो मेजोरिटी ऑफ द टाइम्स टॉक अबाउट द एक्टिव स्टेट. एक्टिव स्टेट क्या है कि मैंने बेस एमिटर बेस जंक्शन जो है उसको फॉरवर्ड बायस में कर रखा है एंड जो कलेक्टर बेस जंक्शन है उसको रिवर्स बायस में. तो एमिटर बेस जंक्शन अगर फॉरवर्ड बायस होगा गाइस, यू कैन इमेजिन ये वाला एमिटर बेस अगर फॉरवर्ड बायस होगा तो इट विल फैसिलिटेट द फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स. डिफ्यूजन हमने बात करी थी फॉरवर्ड बायस में. और यहाँ पे जो रिवर्स बायस है इलेक्ट्रो वाला, वो एडेड इंसेंटिव दे रहा है इन इलेक्ट्रॉन्स को यहाँ से. ऑलराइट, सो दैट इज दिस कॉन्फिगरेशन इज कॉल्ड द एक्टिव स्टेट. और मैं कैसे मेंटेन कर सकता हूँ एक्टिव स्टेट यहाँ पे, कि मुझे ये पी साइड है तो यहाँ पे एक बैटरी ऐसे लगा देते हैं तो पी का पोटेंशियल एन से ज्यादा हो गया. और क्योंकि मुझे सी, क्योंकि एन साइड है और उसको रिवर्स बायस में करना है कलेक्टर बेस जंक्शन को, तो यहाँ पे हम बैटरी ऐसे लगा. एंड दिस कॉन्फिगरेशन इज नॉट कॉमन एमिटर बट दिस इज कॉमन बेस, क्योंकि बेस वाला टर्मिनल दोनों के साथ शेयर होगा. ऑलराइट, बट अगेन
ये वाली जो इक्वेशन है दैट इज सेम फॉर कॉमन बेस, कॉमन एमिटर, कॉमन कलेक्टर, एनीथिंग. सो आई ई इज इक्वल टू आई बी प्लस आई सी, दैट इज रो. एंड द अदर थिंग इज कि हाँ आई सी इज ऑलमोस्ट मतलब 95 to 99% ऑफ आई. Majority of the electrons that start from the emitter, they end up in collector. All right. So let's go back here. And हमें ये alpha और beta नाम की कुछ चीजें दे रखी हैं. So what I'll do is, first I'll talk about this thing कि एक equation तो हमारे पास ये है कि IP is equal to IB plus IC. And the other things that we need to know are these factors. So alpha is defined as basically the ratio of IC by I. कि कितना fraction कलेक्टर में पहुंच रहा है करंट का. एंड वी एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट रेशियो फॉर अ सेमीकंडक्टर इज दिस बीटा व्हिच इज आल्सो कॉल्ड द करंट गेन एंड दैट इज दिस रेशियो आईसी बाय आई. सेमीकंडक्टर डिवाइस का पूरा ऑपरेशन ही यही है कि हम आईबी को हल्का सा कंट्रोल करके आईसी को बहुत ज्यादा चेंज कर सकते हैं. सो आईबी अगर मैंने एक यूनिट से चेंज करा तो यूजली आईसी 50 यूनिट से चेंज करता है. दैट इज दिस. बट अगेन अगर मुझे सिर्फ प्योरली अल्फा और बीटा के अंदर रिलेशन डेवलप करना है तो आई कैन गो बैक हियर कि अल्फा इज इक्वल टू आईसी बाय आईई एंड आईई कैन बी रिटन एज आईसी प्लस आईबी. एंड फिर मैं पूरे न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को डिवाइड कर सकता हूं यहां पे. आई कैन डिवाइड इट बाय आईबी सो आई विल हैव एंड आईसी बाय आईबी इज बीटा सो आई विल हैव अल्फा इज इक्वल टू बीटा divided by beta plus 1. So either I can have this ya fir main isko invert kar sakta hu to 1 by alpha or fir beta plus 1 by beta will become 1 plus 1 by beta. So ya to ye equation ya ye equation dekh lete kaun sa match karta. So this is correct and this is correct. But humse incorrect relations puche gaye the. So incorrect ke andar fir b and d are the options. All right, theek hai, moving. So the other type of questions that come from semiconductors are basically numericals जिसके अंदर हमें कुछ circuit solve करना होता है, right? And we have to tell some values. And उसके लिए हमें थोड़े से basics और ज़्यादा पता होना चाहिए semiconductor के, sorry transistors के. So I have discussed this in a little bit detail here. कि I have a transistor here. एंड ट्रांजिस्टर के लिए मैं यहाँ पे जो मैंने ऐसे ड्रॉ करा था गाइस, ऐसा कुछ ड्रॉ करा था, तो यूजुअली यू विल नॉट सी दिस काइंड ऑफ अ डायग्राम इन द सर्किट्स. यहाँ ये एमिटर बेस कलेक्टर ऐसा नहीं दिखेगा. ऑलराइट, यू विल नेवर सी दिस. यू विल ऑलवेज सी सम काइंड ऑफ दिस सिंबल. लेट मी ड्रॉ दिस समथिंग लाइक. Alright. So guys, इसके अंदर basically there are three lines and three lines are representing three semiconductors. We have three semiconductors under a transistor, emitter base collector, and these three lines are representing emitter base and collector. अब हम judge कैसे करते हैं? Judge कैसे करते हैं कि देखो जो हमारा ये है transistor, इसके अंदर ये emitter है, ये base है, ये collector है. And if I look at this, तो base is in contact with both emitter and collector. तो यहाँ पे भी एक line है जो दोनों के साथ contact में. This is base. Alright. Now the other thing which was unique was कि यहाँ पे जो current की direction थी, यहाँ पे ये IC था, ये IB था, और एक ही current बाहर की तरफ आ रहा था. That was IE. तो यहाँ पे जो एरो बाहर की तरफ बनी है दैट इज रिप्रेजेंटिंग कि यहाँ से करंट बाहर निकल रहा है. तो ये वाली कौन से जो लाइन है ये किसको रिप्रेजेंट कर रही है? ये एमिटर को रिप्रेजेंट कर रही है और बचा हुआ हो गया कलेक्टर. सो यू विल नेवर गो लुक मतलब यू विल नेवर सी दिस ब्लॉक डायग्राम. यू विल ऑलवेज सी दिस रिप्रेजेंटेशन. बट आई होप दैट इज क्लियर टू अस. ओके, एंड व्हाट वी मीन बाय कॉमन एमिटर कॉन्फ़िगरेशन. तो इन द लास्ट क्वेश्चन व्हेन वी डिस्कसिंग वी हैड कनेक्टेड बेस विद बोथ द एमिटर एंड द कलेक्टर. तो दैट कॉन्फ़िगरेशन वाज कॉमन बेस. बट अगर मैं यहाँ पे ऐसा कुछ कर देता हूँ, लेट मी जस्ट अगेन कॉपी दिस डायग्राम.
इफ आई मैनेज टू कनेक्ट यहाँ पे इसको इससे और फिर इसको इससे, राइट, यहाँ पे जो टर्मिनल शेयर हो रहा है वो एमिटर का दोनों के साथ शेयर हो रहा है, तो दिस टाइप ऑफ अ कनेक्शन, दिस टाइप ऑफ अ कनेक्शन इज कॉल्ड द कॉमन एमिटर कॉन्फिगरेशन, राइट. एंड यूजुअली व्हाट वी डू इज कि हम बेस एमिटर के जो यहाँ पे ये वाला पार्ट है यहाँ पे अपना इनपुट लगाते हैं एंड वी मेजर द आउटपुट बिटवीन ये कलेक्टर एंड एमिटर के नोड्स के क्रॉस. Alright. So coming back to this, so we have a diagram here. यहाँ पे मैंने एक circuit पूरा draw कर रखा है, guys. Let me just explain this to you in a little bit more detail. Okay. So you can look at this diagram. यहाँ पे मेरा semiconductor आप देख transistor अगर आप देखेंगे तो ये collector, base, emitter सारे clear हैं. एंड ये वाला जो पार्ट ऑफ द सर्किट है दिस इज द बेसिकली द पार्ट विच इज कनेक्टेड बिटवीन द बेस एंड द एमिटर. तो इसके साथ जो बेस के साथ रेजिस्टेंस अटैच है दैट इज कॉल्ड आरबी. और यहाँ पे जो बैटरी यहाँ पे हम लगाई है दिस इज द इनपुट वोल्टेज. इनपुट वोल्टेज को हम वीबीबी से मार्क कर देते हैं. सिमिलरली यहाँ पे जो कलेक्टर और एमिटर की साइड में जो लगी हुई है जैसे ये एक जो रेजिस्टेंस कलेक्टर के साथ अटैच है दैट इज मार्क बाय आरसी. एंड यहाँ पे ये जो बैटरी लगी है that is VCC and basically we take out, we measure the voltage between these two terminals, all right, C or E ke beech mein jo terminal hai and this is basically the load resistance. Hamare koi device hoga jiske across hum kuch control karna cha rahe hain, that will most of the times RC only. And the only thing that we have to do is basically write down the KVL. Bas kuch amazingly karna hai, ye circuit agar hame dhyan mein ho gaya hai, yaad ho gaya hai, to you just need to remember yahan pe shuru karo aur is circuit ke andar क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जाके इस लूप के अंदर ये जो बेस एमिटर वाला लूप है इसके अंदर अपना केवीएल लिखो. तो यहाँ पे अगर मैं केवीएल लिखूंगा तो दैट विल बी वीबीबी माइनस आईबी आरबी माइनस एंड यहाँ पे मैं बेस से एमिटर की तरफ जा रहा हूँ गाइस. और बेस और एमिटर क्योंकि वो दो अलग अलग सेमीकंडक्टर हैं उनके बीच में देयर माइट बी सम पोटेंशियल डिफरेंस, तो वी राइट दैट डाउन एज वीबीई एंड दैट इज इक्वल टू जीरो. द अदर इक्वेशन इज फ्रॉम द कलेक्टर एमिटर लूप. एंड कलेक्टर एमिटर लूप में मैं यहां से शुरू करके एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव करता हूं. दैट विल बी वीसीसी और देन इट विल बी आईसीआरसी और फिर से मैं कलेक्टर से एमिटर की तरफ जा रहा हूं. तो वहां पे भी एक पोटेंशियल डिफरेंस है बिकॉज़ देयर आर टू डिफरेंट सेमीकंडक्टर्स. ओके, सो आई होप दैट इज क्लियर. एंड हम बेसिकली फिर वी थिंक अबाउट थिंग्स इन दिस वे कि जब मैं वीबीबी चेंज कर रहा हूं तो आईबी को चेंज कर रहा हूं, आईबी चेंज कर रहा हूं तो basically what I am doing is कि IC को change कर रहा हूँ और IC को change कर रहा हूँ तो IC को change करके मैं VC change कर रहा हूँ. But if you remember these two equations, you will be able to solve all the problems. Alright. Now the problem is first of all IB won't always be मतलब greater than zero. You won't always have IB. IB लाने के लिए you have to remember first of all कि यहाँ पे ये जो हमारा एमिटर था यहां से जब तक इलेक्ट्रॉन्स चलने शुरू नहीं होंगे तब तक कहीं पे भी कोई करंट नहीं आएगा. दिस इज द सोर्स ऑफ ऑल द करंट. और इसको अगर करंट को चलाना है तो यहाँ पे एमिटर बेस जंक्शन को फॉरवर्ड बायस करना पड़ेगा. एमिटर बेस जंक्शन को फॉरवर्ड बायस करना पड़ेगा मतलब कि इन दोनों के बीच में जो पोटेंशियल डिफरेंस है, रिमेंबर दैट हमने डिस्कस करा था कि फॉरवर्ड बायस करने के लिए हमें जो पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस द जंक्शन करना पड़ता है दैट हैज टू बी ग्रेटर देन 0.7 वोल्ट्स. ऑलराइट, तो जब तक यहाँ पे 0.7 वोल्ट्स तक की मैं बैटरी जो इनपुट बैटरी है वीबीबी जब तक वो 0.7 वोल्ट से ज्यादा की नहीं होगी तब तक देयर वोंट बी एनी करंट एयर. और अगर आईबी नहीं होगा तो कोई आईसी भी नहीं होगा बिकॉज आईबी इज द कॉज ऑफ आईसी. ऑलराइट, सो आई हैव अ ग्राफ हियर व्हिच शोज एग्जैक्टली दिस. ओके, सो लेट्स डिस्कस दिस ग्राफ ऑल्सो. So we have this graph here, and this graph is basically telling us the relationship between the output, which is VCE, and the input, which is VBB broadly. So यहाँ पे अगर मैं देखता हूँ, तो guys, if you look at this, तो VCE को मैं ऐसे लिख सकता हूँ, VCE is equal to VCC minus ICRC. Alright, and अगर मेरे पास
कोई बेस करंट नहीं है, मतलब मैंने फॉरवर्ड बायस नहीं मेंटेन करा है, तो कोई बेस करंट नहीं है, कोई कलेक्टर करंट नहीं है. आईसी जीरो, आईबी जीरो, आईई जीरो एंड वीसीई इज इक्वल टू वीसीसी. यहाँ पे मैक्सिमम वैल्यू ले रखी है इसने अपनी वीसीसी पर, और आईसी नहीं है तो यहाँ पे आउटपुट सर्किट में कोई करंट नहीं है, तो वी से कि हाँ वो सर्किट ऑफ है, या फिर हम बोलते हैं कट ऑफ स्टेट में. देन एज वी क्रॉस द फॉरवर्ड बायस पोटेंशियल एंड वीबीई से ज्यादा कर देते हैं हम वीबीबी को, तो व्हाट हैपेंस इज कि अब आईबी आना शुरू होता है, आईबी आता है तो आईसी आता है अकॉर्डिंग टू दिस रिलेशन कि बीटा इज इक्वल टू आईसी बाय आईबी एंड दिस इज ओनली वैलिड इन द एक्टिव स्टेट. एंड जैसे जैसे अब आई बी बढ़ रहा है, आईसी बढ़ रहा है, आईसी के बढ़ने से ये जो वीसीई है ये कम होगा एंड इट डिक्रीजेस. बट देयर विल कम अ पॉइंट when VCE, IC इतना हो गया कि VCE zero हो जाए, and then VCE goes to zero, तो अब IC उससे ज़्यादा increase नहीं कर सकता, VCE cannot be negative, alright, so VCE zero हो गया, तो यहाँ पे अब IC की जो maximum value आ जाती है, है ना, बोल देते हैं कि वो saturate हो गया है, and that is called the saturation state, maximum current, तो output के अंदर maximum state वो आ जाता है, and this is also called on part of the transistor, alright. अगर मैं स्विच की तरह यूज कर रहा होता उसको. सो कमिंग बैक टू दिस नाउ, कि अगर मेरे को ये सारी इंफॉर्मेशन है और मेरे को ये केवे लिखने आते हैं, तो आई कैन कम बैक टू द क्वेश्चन. एंड अगेन गाइस, ये सारी थोड़ी सी रैंडम चीजें इस क्वेश्चन के अंदर होंगी, ये सर्किट है और ये वाला पार्ट एक्स्ट्रा दिख रहा है, ये वाला पार्ट एक्स्ट्रा दिख रहा है, बट यू जस्ट फोकस ऑन द टू लूप्स दैट आई टोल्ड यू अबाउट, दिस लूप एंड दिस लूप, एज सिंपल एज दैट. ओके, एंड यू विल गेट ऑल द आंसर्स. So, हमें सारी वैल्यूज दे रखी हैं इस सेमी सॉरी ट्रांजिस्टर सर्किट के अंदर कि वीवीबी सप्लाई कैन वेरी फ्रॉम 0 टू 5 वोल्ट्स, वीसीसी की वैल्यू अपने को दे रखी है 5 वोल्ट्स, बीटा डीसी इज बेसिकली द स्टैटिक सॉर्ट ऑफ करंट गेन व्हिच इज द रेशियो ऑफ आईसी बाय आईबी, और बीटा एसी होता है गाइस, बीटा एसी इज डेल्टा आईसी चेंज कर्व व्हिच इज मेनली यूज्ड व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट एम्पलीफायर्स, ऑलराइट. But beta DC is IC by IB. Okay, so हमें ये दे रखा है, beta DC दे रखा है, and that is given to be equal to 200 RB. यहाँ पे जो resistance है उसको हमें 100 किलो ओम दे रखा है, and RC की भी value दे रखी है, यहाँ पे जो ये वाली resistance है that is 1 किलो ओम, and VCC हमें पहले ही दे रखा था, and we have to find the minimum base current and the input voltage at which the transistor will go to the saturation state. So saturation state के बारे में हमें सबसे पहले क्या पता है? कि saturation state के लिए IC has gone to VCC by RC. सबसे पहले तो चीज़ ये, alright? And हमें VCC दे रखा है क्वेश्चन के अंदर. VCC की वैल्यू is 5 volts and RC की वैल्यू here is 1 kilo ohm. So that will be equal to 5 million. So I have the saturation current IC as 5 million. उसके करस्पॉन्डिंग जहां पे ये सैचुरेशन शुरू होगी उसके करस्पॉन्डिंग जो IB है वो हमें मिल जाएगा यूजिंग दिस रिलेशन कि IB इज इक्वल टू IC सैचुरेशन डिवाइडेड बाय बीटा DC एंड दैट इज 5 × 10⁻³ डिवाइडेड बाय 200 एंड दिस विल बी इक्वल टू 25 माइक्रो एम्पीयर्स. सो द बेस करंट एट व्हिच the collector current reaches its saturation value or the transistor device reaches the saturation state, that is 25 microampere. अब इसके corresponding जो battery होनी चाहिए वो हमें उस equation से मिल जाएगी कि VBB is equal to IBRB plus VBE. और VBE की value अगर given नहीं होती है guys, तो हम 0.7 volt लेते हैं क्योंकि silicon के transistor हैं ये. But अगर यहाँ पे question में दे रखी है, question में हमें दे रखा है you take this value as 1 volt. It was given guys. I have not mentioned it here. Sorry, it is given here. यहाँ पे लिखा हुआ है. VBE is equal to 1 volt. तो VBE की value अगर question में दे रखी है तो you will use that value. अगर नहीं दे रखी है तो you will use 0.7 volts. So यहाँ पे मैं बोल सकता हूँ कि IB की value is 25 × 10⁻⁶ into RB की वैल्यू is RB was given to be 100 kilo ohms, so that is 10⁵
plus VBE, which is 1. So, यहाँ पे मेरे पास आ जाएगा, this will become 2.5. 25 into 10 to the power minus 1. So, 2.5 plus 1, which is 3.5 volts. So, your correct answer will be, if saturation, जो हमारा बेस करंट मिनिमम चाहिए सैचुरेशन स्टेट रीच करने के लिए, दैट इज 25 माइक्रोएम्पियर, एंड जो इनपुट वोल्टेज है जो वीवीबी है वो होना चाहिए 3.5. सो दैट विल बी ऑप्शन नंबर ए. ओके, मूविंग नाउ लेट्स मूव ऑन टू गाइस द लास्ट पार्ट व्हिच इज द लॉजिक गेट्स. लॉजिक गेट्स के लिए हमें कुछ कुछ चीजें करनी होती है, कई बार बुलियन एक्सप्रेशन लिखने होते हैं, कई बार ट्रुथ टेबल्स बनानी होती है, और देर usually there is not just a single logic gate, there is a combination of logic gates. So let's first discuss the basics of logic gates, basic cheezein jo hame pata honi chahiye. Logic gates ke andar pehle to hame 0 and 1 ka kya matlab hona chahiye. So 0 and 1 digital circuits ke andar agar main nodes ki baat karta hu, to nodes ke liye 1 will be high voltage of the node and 0 will be low voltage. So if the potential of a node is 5 volts, so I will consider that as a 1. Alright. Switches ke liye, I hope that is clear. 1 means on, ki switch ko humne close kar rakha hai. And 0 means off, ki maine switch ko open kar rakha hai. Alright. And current ki baat hogi, toh high amount of current will be 1 and 0 current is 0 only. I hope that is clear. Okay. So, and the three types of main three gates are OR gate, AND gate and NOT gate. OR gate, यहाँ पे हमने draw कर रखा उसका symbol. It looks like this. It takes in two inputs and gives out one output. And यहाँ पे जो उसके लिए truth table हमने बनाई हुई है, that is 111. But does that mean in digital circuits? कि अगर A का potential भी आए है, B का potential भी आए है, तो Y का भी potential high है. जो OR gate का output है, वो भी high मिलेगा. ठीक है? Similarly, अगर A का potential low है और B का potential high है, तो OR गेट का जो आउटपुट आएगा दैट विल बी अगेन हाई वोल्टेज. सिमिलरली अगर ए का वोल्टेज आया बी का लो है, तो OR गेट अगेन विल गिव यू हाई पोटेंशियल. OR गेट गिव्स यू लो पोटेंशियल व्हेन बोथ द नोड्स ए एंड बी आर एट लो पोटेंशियल. सो दैट विल बी 0 0 विल गिव यू 0. सिमिलरली AND गेट इज रिप्रेजेंटेड यूजिंग दिस. अच्छा, वन मोर थिंग इज कि OR गेट का जो, अगर यहां पे बुलियन एक्सप्रेशन में लिखता हूं, तो दिस प्लस साइन रिप्रेजेंट्स द OR गेट. A or B is basically A plus B in Boolean. Okay. Similarly, AND gate के लिए हमें ये symbol use करना होता है. And दो inputs again ये लेता है फिर से, giving you a single output. तो यहाँ पे क्या हुआ है कि अगर दोनों potential high हैं, दोनों one है, तो output भी high होगा, that would be one. अगर एक high है, एक low है, तो output low आएगा. तो यहाँ पे 1-0 के केस में भी 0 आएगा और 0-1 के केस में भी 0 आएगा. एंड अगर दोनों लो है, तो गाइस आई हैव जस्ट मेड अ मिस्टेक हियर, सॉरी, इट विल बी अगेन 0 ओनली, नॉट 1. लो है तो 0 ही होगा. एंड द अदर केस इज बेसिकली द नॉट गेट. इट टेक्स अ सिंगल इनपुट एंड गिव्स यू द आउटपुट व्हिच इज कॉम्प्लीमेंट्री ऑफ द इनपुट. कि अगर आपने हाई दिया तो वो लो देगा, अगर आपने लो वोल्टेज दिया तो वो हाई. ऑलराइट. एंड देन वी कैन कंस्ट्रक्ट सम कॉम्बिनेशंस ऑफ AND एंड NOT एंड OR एंड NOT. तो जो NOR गेट होता है, दैट इज कॉम्बिनेशन ऑफ OR एंड NOT गेट सीरीज में. और कई बार ऐसे भी रिप्रेजेंट कर देते कि बबल या एक सर्कल बना देते हैं इन फ्रंट ऑफ द OR गेट. सिमिलरली NAND गेट व्हिच इज कॉम्बिनेशन ऑफ AND एंड NOT. एंड यहाँ पे भी हम ये करते हैं कि AND गेट के आगे एक सर्कल लगा दिया या बबल लगा दिया, तो दैट जस्ट मींस कि इट इज अ NAND गेट. NAND गेट क्या करेगा कि जो भी आउटपुट आ रही है आपके पास AND से, उसको वो NOT गेट से पास करेगा. आई होप दैट इज अंडरस्टूड. तो अगर मैं यहाँ पे बात करूंगा, यहाँ पे लगा दिया, तो ये सारे आउटपुट्स फ्लिप हो जाएंगे. ये 0-1-1 बना देगा इन केस ऑफ NAND. आई होप दैट इज क्लियर. ओके, सो मूविंग ऑन टू द क्वेश्चन. तो मैं ये नेटवर्क दे रखा है गाइस. अब यहाँ पे नेटवर्क दे रखा है गाइस, एंड आई केयरफुली ट्रैक व्हेनेवर देयर आर मल्टीपल लॉजिक गेट्स. तो आई केयरफुली ट्रैक कि क्या क्या चीजें कहाँ कहाँ पे इनपुट जा रही है. तो यहाँ से एक्स शुरू हुआ और सीधा यहाँ से एक्स यहाँ पे जा रहा है. इसका एक इनपुट तो एक्स है,
एंड यहाँ पे फिर वाई यहाँ से आ रहा है, तो इसका दूसरा इनपुट वाई, फिर यहाँ पे एक्स पहले नॉट गेट से पास कर रहा है फिर इसके अंदर फीड हो रहा है, तो इसका जो इनपुट हो जाएगा दैट विल बी एक्स बार, और यहाँ पे वाई तो सीधा ही आ रहा है इसके पास, ये वाई। एंड ऊपर वाला जो एंड गेट है वो एक आउटपुट प्रोड्यूस कर रहा है, तो उसको मैं नाम दे रहा हूँ पी, और यहाँ पे जो नीचे वाला एंड गेट है वो एक्स बार और वाई का कुछ आउटपुट प्रोड्यूस कर रहा है, उसको नाम दे रहा हूँ पी, सॉरी क्यू। एंड ये पी और क्यू आगे जाके नैंड गेट में फीड हो रहे हैं, तो यहाँ पे पी एंड क्यू फीड हो रहे हैं, एंड दे आर गिविंग आउट आउटपुट। सो आई विल कीप ट्रैक ऑफ ऑल दीज डिफरेंट डिफरेंट आउटपुट्स हियर। एक्स वाई तो मेरे इनपुट है, एक्स बार एक आउटपुट हुआ, फिर पी और क्यू आउटपुट हुआ, और पी और क्यू की वैल्यू से फिर मैं जेड बताता हूँ। तो लेट्स डू दैट। So, यहाँ पे लेट्स टेक द केस पहले जीरो, एक्स और वाई दोनों जीरो है, तो एक्स और वाई जीरो है तो एक्स बार इज वन, राइट। तो अगर मैं ऊपर वाला एंड गेट देखता हूँ जो मुझे पी आउटपुट देता है, तो पी का जो आउटपुट आएगा वो जीरो आएगा, बिकॉज एक्स एंड वाई बोथ आर जीरो, एंड नीचे वाला जो वो है एक्स बार और वाई फीड हो रहा है, तो एक्स बार इज वन, वाई इज जीरो, एंड नीचे वाला गेट इज एंड, तो दिस विल बी जीरो। और P और Q जब मैं AND गेट में फीड करता हूँ तो आउटपुट जीरो आता है, बट NAND गेट में उसको उल्टा आएगा, तो दैट विल बी वन। देन मूविंग ऑन टू जीरो एंड वन, जीरो एंड वन हो गया, तो X बार फिर से उल्टा हो गया वन, एंड ऊपर वाले गेट में X और Y फीड हो रहे थे, पर X वॉज जीरो, Y वॉज वन, एंड ऊपर वाला गेट वॉज AND, तो यहाँ पे P की वैल्यू आ जाएगी जीरो। सिमिलरली नीचे वाले गेट में X बार और Y फीड हो रहे थे और वो दोनों वन है और वो एंड गेट है, दैट विल गिव यू वन। एंड पी और क्यू नैंड गेट में फीड हो रहे हैं, तो पी और क्यू जब एंड गेट में फीड होते हैं जीरो और वन, तो जीरो आता है, बट नैंड गेट है तो उल्टा हो जाएगा एंड का वन। सिमिलरली देन वी मूव ऑन टू वन जीरो, वन जीरो की इसमें एक्स बार जीरो हो जाएगा, एंड ऊपर वाले गेट में वन जीरो ही फीड हो रहा है एंड के अंदर, तो पी जीरो आएगा। नीचे वाले गेट में जीरो और जीरो फीड हो रहा है एंड को, तो फिर से वो जीरो आ जाएगा, एंड देन जो जेड होगा वो पी और क्यू एंड गेट से आता तो जीरो आता, बट नैंड गेट से अगेन वन आ जाएगा। एंड सिमिलरली लास्टली वी हैव बोथ आर वन, तो एक्स बार विल बिकम जीरो, एंड पी जो आउटपुट है क्योंकि एक्स और वाई बोथ आर वन, तो इट विल बी वन। एक्स बार एंड वाई आर वन एंड जीरो रिस्पेक्टिवली, तो यहाँ पे एंड गेट में फीड होकर जीरो आ जाएगा। पी और क्यू जब एंड गेट में फीड होंगे तो वो जीरो दे दे, बट क्योंकि ये नैंड गेट है, दिस विल अगेन गिव यू वन। सो ऑल द इन ऑल द केसेस योर आउटपुट इज जस्ट वन। ओके, सो दिस इज जस्ट ऑप्शन नंबर ए। ऑल राइट गाइस, सो आई होप दिस वाज हेल्पफुल। सो अगेन देर आर सम थिंग्स दैट आर रिमेनिंग दैट यू कैन कवर फ्रॉम एनसीईआरटी ऑल्सो। One thing that was left behind was amplifier. Amplifier के कुछ questions कर सकते हैं आप, graphs को आप थोड़ा सा और ज़्यादा देख सकते हैं, and you can do some more questions on rectifier and special purpose diodes. So light emitting diode को थोड़ा सा और go through कर सकते हो, and photo diode को थोड़ा सा go through कर सकते हो. But I hope the session was helpful, and please if you feel like you can go through the video again. Thank you from this side. Thank you for watching. Bye bye.